हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये पार्सल आज हमारे पास आया है बड़ी दूर से, तो हम इसे फटाफट अच्छी तरीके से ओपन कर लेते हैं और इसमें देखते हैं। तो इसके अंदर से निकला है हमारा Realme X3 सुपर जूम। तो हम इसको जो है फटाफट अच्छी तरीके से ओपन कर लेते हैं, बॉक्स में से फ़ोन बाहर निकाल लेते हैं। और ये हमारा फ़ोन है ब्लू कलर में। और जब हम इसे ऑन करके चार्जिंग पे लगा के देखा तो जो फ़ोन है हमारा वो ऑन नहीं हो पा रहा था। तो अभी हम फटाफट इसे देखते हैं कि क्या इशू है। और फ़ोन ऑन हुआ, एक बार चार्ज दिखाया हमारे पास, उसके बाद ऑफ़ हो जा रहा है। चार्ज दिखा रहा है, फिर ऑन हो रहा है, फिर ऑफ़ हो जा रहा है। तो हम फटाफट बैक पैनल इसका ओपन कर लिए और जितने भी स्क्रू है अच्छी तरीके से हमें ओपन कर लेना है कि कोई प्रॉब्लम ना रहे, एक भी स्क्रू ना छूटे, वरना आपका बैक पैनल टूट सकता है। तो ये आपको चीज़ें ध्यान में रखनी है, इसी के बाद आपको काम करना है। तो अभी हम पूरे कैमरे निकाल लेंगे और मदरबोर्ड की कंडीशन देखेंगे, मदरबोर्ड की कंडीशन क्या है क्या नहीं है। तो मदरबोर्ड एकदम फ्रेश दिख रहा है हमें, मदरबोर्ड की कोई कंडीशन बेकार नहीं है, मदरबोर्ड एकदम ज़बरदस्त है। तो अब आ जाएंगे हम माइक्रोस्कोप स्क्रीन के ऊपर और ये मदरबोर्ड की आपकी कंडीशन है। मदरबोर्ड जो है एकदम फ्रेश है। तो अब सबसे पहले हम इसकी जो शील्ड है वो ओपन कर लेंगे। शील्ड इसलिए ओपन कर लेंगे कि जितना भी इसका आजू बाजू की शील्ड जब हम निकालेंगे तो ये निकालने से ये फ़ायदा रहता है, हमें प्रोसेसर निकालने के लिए जगह मिल जाती है। तो वो जगह मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है कि सीपीयू बनाते टाइम हमें आसानी चाहे। तो अभी हम जो है इसका अच्छी तरीके से ग्लू कट कर लेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर हीटसिंक टेप लगाएंगे। पहले हम ग्लू कट कर लेते हैं अच्छी तरीके से, या तो हीटसिंक टेप लगा देते हैं। सबसे पहले हम हीटसिंक टेप लगा लेते हैं, इसके बाद ग्लू कटिंग करेंगे। तो देख लीजिए, हीटसिंक टेप इसलिए लगाते हैं हम कि आजू बाजू के जो कंपोनेंट है वो ख़राब नहीं होना चाहिए, इसलिए हीटसिंक टेप लगाते हैं हम। तो देख लीजिए, अभी हीटसिंक टेप लग चुका है। तो सबसे पहले हम ग्लू जो है कट कर लेंगे। ग्लू कट करने से फ़ायदा ये रहता है कि जब हम आईसी उठाएंगे तो जो हमारे आजू बाजू के जो कंपोनेंट है, कैपेसिटर है, रजिस्टर है, वो निकले ना। तो वो निकल लेना, इसलिए हमें ग्लू के लिए इसको साफ़ करना पड़ता है कि कंपोनेंट निकल के ख़राब ना हो। कई बार क्या रहता है, उनकी वैल्यू हमें पता नहीं रहती है। तो वैल्यू पता नहीं रहती है तो वो जब निकल जाएंगे तो वैल्यू पता ही नहीं रहेंगी, तो फिर वो दूसरे बोर्ड में से चेक करके हमें फिर वो वैल्यू का डालना पड़ेगा। इसलिए हम ग्लू कट कर लेते हैं। सबसे पहले हम रैम निकाल लेंगे। रैम निकालते टाइम एक बात का ध्यान रखना है, एकदम आराम से निकालना है, ट्रैक के ऊपर नहीं होनी चाहिए। ये रैम निकल चुकी है। अभी हम जितनी भी जगह है वो अच्छी तरीके से क्लीन कर लेंगे। तो देखा है, अपने जगह जो है वो क्लीन हो चुकी है अच्छी तरीके से। तो अभी हम जितना भी है अच्छे से एक बार और डिसऑल्डिंग वायर मार देंगे, जो बचा कुचा पीपीटी, ग्लू, पेस्ट सब निकल जाएगा। ठीक है, ये देख लीजिए पूरा जो है निकल चुका है हमारा। अभी हम जो है इसका प्रोसेसर उतारेंगे और प्रोसेसर हमें एकदम आराम से उतारना है, घाई नहीं करना है, प्रोसेसर को बैंड नहीं होने देना है, एकदम आराम से प्रोसेसर निकालना है। तो देख लीजिए, प्रोसेसर उतर चुका है हमारा। अभी जितनी भी जगह हम वो अच्छी तरीके से नीट एंड क्लीन कर देंगे और इसका भी पूरा ग्लू अच्छी तरीके से साफ कर देंगे, इतना सा भी ग्लू और शोल्डर ना रहे एक्स्ट्रा। तो देख लीजिए, जो है हमारा जो ग्लू है वो क्लीन हो चुका है। अभी हम आईसी का ग्लू क्लीन कर रहे हैं अच्छी तरीके से और ये भी ग्लू क्लीन हो चुका है। अब बारी है सीपीयू के ग्लू की। तो ये सीपीयू का ग्लू हमें एकदम आराम से निकालना है, आहिस्ता आहिस्ता, कि हमारा जो सीपीयू है वो ख़राब ना हो और उसका जो पॉइंट है वो भी ना टूटे और कैपेसिटर भी ना निकले। तो देख लीजिए, एकदम आराम से हमें काम करना है। तो देख लीजिए, जितना भी ग्लू है वो क्लीन हो चुका है। अभी तार के ब्रश से हम साफ़ कर लेंगे और इसके बाद इसे रिबॉल्व करेंगे। और रिबॉल्व एकदम हमें आराम से करना है कि बॉल इक्वल एक जैसे बने, छोटे बड़े ना बने। अगर छोटे बड़े बॉल बन गए तो आपके फ़ोन में भी प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, तो छोटे बड़े बॉल नहीं बनाने हैं, हमें इक्वल एक जैसे बनाने हैं। तो देख लीजिए, बन चुके हैं हमारे सीपीयू के बॉल। अभी हम जो बना रहे हैं, रैम के बॉल बना रहे हैं।
और इसके बॉल कोई छोटे कोई बड़े बन जाते हैं तो हम पेस्ट लगा के इसे हीट मारेंगे तो वापस जगह पे बैठेंगे, फिर कटिंग करके फिर से बना लेना है। और देख लीजिए एक यहाँ का कंपोनेंट जो है निकला है क्या, अभी एक बार देख लेते हैं। नहीं, बराबर है सब। यूवी मास्किंग कहीं करना है तो हम वो भी कर देंगे यूवी मास्किंग। यूवी मास्किंग से होता ये है, जब हम आईसी बैठाते हैं तो जो पॉइंट आपस में शॉर्ट होके आजू बाजू के और पॉइंट का एरिया बड़ा ना करे, तो उसमें क्या रहेंगे, हमारी मेहनत डबल हो जाएंगी। जो सीपीयू हमें दोबारा बैठाना पड़ेगा, इसकी वजह से हमें पहले ही यूवी मास्किंग कर लेनी है जो पॉइंट शॉर्ट है, यानी आपस में मिले हुए, भले जो वो एक ही लाइन रहे, लेकिन हमें उसको बीच में से यूवी मास्किंग इसलिए करना है कि जब हम हिट मारे तो बॉल आपस में एक दो और शॉर्ट ना करे नीचे में, बस यही मतलब रहता है यूवी मास्किंग का। तो देख लीजिए प्रोसेसर बैठ चुका है बातों बात में। तो अभी हम जो है इसका फटाफट जो है तो अभी मैं आपकी वीडियो शूट कर रहा हूँ, इसलिए मैंने आपको कॉल किया। तो आप हमारे व्यूअर को बताना चाहेंगे आपके फ़ोन में क्या क्या प्रॉब्लम दे रहा था इससे पहले? मेरा फोन तो स्विच ऑफ हो रहा था, ठीक है, एकदम खोल नहीं रहा था। अच्छा, तो कुछ काम नहीं कर रहा था, ठीक है। हाँ, मॉडल नंबर क्या है आपके फ़ोन का वैसे? Realme X3 सुपर जूम। और आप बोल कहाँ से रहे हो प्रॉपर? मैं डायमंड हार्बर से बोल रहा हूँ। तो ये कौन से ज़िले में आता है? ये साउथ 24 परगना। अच्छा अच्छा, तो फ़ोन बराबर चल रहा है आपका? एकदम एकदम ठीक है। एकदम ठीक है। हाँ हाँ। अच्छा, और कुछ कहना चाहेंगे व्यूअर से? नहीं, ठीक है। वो यहाँ मैंने दिखा था बहुत दुकान में, वो हाँ। ठीक है, कर नहीं पाए। तो अच्छा। मैंने आपको भेज दिया, तो मैं आपको बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। जी, और कोई बात नहीं, ठीक है, फोन ठीक ही चल रहा है, ठीक है। सही चल रहा है ना? चलिए हाँ, ठीक, एकदम सही चल रहा है। ठीक है। और कोई दोस्त भाई होंगे तो बताइए अपने। हाँ, जरूर जरूर। चलिए ठीक, थैंक यू। हाँ। तो देखा है आपने, जो फ़ोन है हमारा वो ऑन हो चुका है, बैटरी डाउन है। तो हम थोड़ा चार्ज कर लेते हैं। पहले भी ये बैटरी आइकॉन दिखा रहा था लेकिन फ़ोन जो है ऑन नहीं हो रहा था। तो अभी फाइनल रिज़ल्ट ये रहा है, आपके सामने आने वाला है कि वाकई में जो फ़ोन है हमारा ऑन हुआ कि नहीं हुआ। तो देख लीजिए बैटरी हमने 23% चार्ज किया, इसके बाद इसकी वीडियो शूट किया है। तो ये फ़ोन पूरा जो है परफेक्टली ऑन हो चुका है। अगर आपको भी किसी को भी कोई भी फ़ोन रिपेयर कराना है तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। और मेरा कांटेक्ट नंबर ये है 9922440200, और दूसरा नंबर ये है 9922444720। ठीक है, ये मेरा नंबर है। तो चलिए अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।